अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। अ 750 किलोवाट इंजन इज़ जनरेटिंग फुल पावर। ठीक है, ये उस इंजन की किलोवाट में हमें पावर गिवन है। इट इज़ एबल टू प्रोवाइड अ 700 kg एयरप्लेन अ स्पीड ऑफ 2.5 मीटर पर सेकेंड। इस पावर के साथ ये जो इंजन है, ये एक 700 kg एरोप्लेन को इतनी स्पीड के साथ मूव करा रहा है या फ्लाई करवा रहा है। फाइंड फ्रैक्शन ऑफ द इंजन पावर यूज्ड। तो इस यूज़फुल वर्क में इंजन की पावर का जो है वो कितना हिस्सा इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है, तो हम इसको सॉल्व करते हैं। हमें पता है कि एज P इज इक्वल टू एफ डॉट वी, ये बेसिक रिलेशन हमें पता है। यहाँ पर हमें पता है कि जाहिर सी बात है एरोप्लेन उड़ रहा है, तो उसकी जो फोर्स होगी वो उसके वेट के बराबर होगी। तो हम इसको क्या लिख लेते हैं, mg लिख लेते हैं। पावर इज इक्वल टू mg/v। इसमें हम वैल्यू पुट करते हैं 700, आसानी के लिए g की वैल्यू 10 लिख लेते हैं और 2.5 से मल्टीप्लाई करते हैं। अब ये p डिलीवर्ड जो है, डिलीवर्ड पावर जो है ये कितनी है, ये हमारे पास इन सारे फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करके ये हमारे पास आ जाएगा 17,500 वाट। अब वो पूछ रहे हैं कि कितना फ्रैक्शन इसका यूज़ हो रहा है। नाउ हमने क्या करना है, P डिलीवर्ड मल्टीप्लाइड बाई P इनपुट। तो डिलीवर्ड कितनी है 17,500, हम डिवाइड करेंगे किसी से, वो 750 किलो वाट है। 750 किलो में है, किलो की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 3 ज़ीरोज़ भी लिख सकते हैं। 2 ज़ीरो और ये 2 ज़ीरो आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। 175 डिवाइडेड बाई 75, ये 00 आ जाएगा। ठीक है, ओके। अब हम जब ये 175 को डिवाइड करेंगे 7500 पे, तो अब आप ऑप्शंस को देखें। आप इसको देखते हैं तो ये 0.01 बनता है, इसको देखें ये भी 0.01 बनता है, ये दोनों सेम है। जबकि 7/300 को आप सिंप्लीफाई करते हैं तो ये इसी के बराबर आता है 0.023 और 7/300। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।